ये हजारों की तादाद में छोटे छोटे जीव क्या है जिन्हें इतनी ज्यादा मात्रा में पाला जा रहा है। दरअसल ये जीव कुछ और नहीं बल्कि बेबी ईल्स है। और आपको बता दें कि लंबे समय तक साइंटिस्टों को ये पता नहीं था कि आखिर ये ईल्स जन्म कैसे लेते हैं, लेकिन लगातार रिसर्च करने के बाद साइंटिस्टों को ये पता चला कि ये हजारों किलोमीटर का सफर करके समुद्र के एक ऐसी जगह पर जाते हैं जहाँ पर एक खास तरह के घास होते हैं और फिर ये अंडे देते हैं। एक बार में एक मादा ईल 20 से 30 लाख अंडे देती है, लेकिन ये अभी पूरी तरह से स्पष्ट नहीं हुआ है, बल्कि साइंटिस्ट अभी भी इनकी रिप्रोडक्शन मैकेनिज्म को जानने में लगे हुए हैं।